हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। बारिश का मौसम चल रहा है। उम्मीद है आप बारिश का मज़ा ले रहे होंगे। बारिश में हम गर्मा गर्म चाय के साथ गरम गरम पकोड़े, बारिश की गिरती हुई बूंदों का जो हम आनंद लेते हैं, साथ ही साथ हमें बारिश में सर्दी, खांसी, जुकाम होना भी बहुत आम बात है। सर्दी खांसी से बचने के लिए हम कुछ आसान घरेलू नुस्खे लेकर आए हुए हैं। वैसे तो खांसी के लिए सीतोपलादी शहद भी लिया जाता है। साथ ही साथ लैंडी पीपर, सुहागा दोनों को तवे पर गरम करके फिर उसे पीस कर उसका चूर्ण बनाया जाता है, फिर शहद के साथ लिया जाता है। इसके अलावा भी हम कुछ और घरेलू नुस्खे लेकर आए हुए हैं। ये नुस्खे आजमाए हुए बहुत ही ज़्यादा असरदार नुस्खे हैं। आपको इन्हें यूज़ करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। आइए हम शुरू करते हैं अपने नुस्खे। इसके लिए हम अदरक लेंगे और उसे कद्दूकस कर लेंगे। ये हमने कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसका रस निकाल लेंगे। इसे हाथ में लेके इसे अच्छे से निचोड़ निचोड़ के इसका रस निकाल लेंगे। हमने अदरक का रस निकाल लिया है। अब इसमें हम एक चम्मच से थोड़ा सा कम हम इसमें शहद डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अदरक के रस में। अदरक का रस और शहद को लेने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे कि आपको इसे दिन में 2-3 बार लेना है और इसे लेने के बाद कम से कम आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है। और ज़्यादा अच्छा होगा कि आप इसे सोने से जस्ट पहले लें। इससे आपको 2-3 दिन में ही आराम मिल जाएगा। कद्दूकस किए हुए अदरक से रस निकालने के बाद जो ये बचा हुआ इसका ये छिलका है, इसे आप चाय में डालकर यूज़ कर सकते हैं। सेकंड नुस्खा है, हम अदरक का थोड़ा छोटा सा टुकड़ा लेंगे और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। अब हम तुलसी के पत्ते लेंगे और इसे भी बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लेंगे। इन टुकड़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस मिश्रण को दिन में 2-3 बार लें, 1-1 चम्मच करीब। इसे चॉकलेट जैसे या सुपारी जैसे चबा चबा कर चूसते जाएं और इसे लेने के बाद भी पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है, कम से कम आधे घंटे तक। और भी कई नुस्खे हैं, जैसे पान की डंठल को तोड़कर इसे गैस में गर्म कर लें और इसका फिर रस निकाल लें और रस निकाल कर अदरक के रस के साथ इसे लें। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव नुस्खा है। अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आए हों तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। धन्यवाद।